जाजपुर जिला दशरथपुर ब्लॉक दत्तपुर ठारे गत बन्यारे सृष्टि होइथिबा घाईर आज पर्यंत मध्य मरामती सरी नाही। फलरे स्थानीय अंचलवासी नाना आशंकारे दिन काटुचंती। घाई मरामती आरंभ होइतिले हे अधारु काम बंद रहिछि। प्रशासन निकटरे बारंबार अभियोग परे भी कौनसी सुफल मिले नाही। फलरे ग्रामवासी जिलापालंकु भेटी सेमानंकर अभियोग जणाइछंती। तुरंत घाई मरामती करिबाकू दाबी करिछंती। घाई मरामती काम न सरिले आगामी दिन में आंदोलन कराजिबो बोली चेतावनी मध्य दैछंती। जो दत्तपुर उपरे घाई सृष्टि होता से घाई रे दत्तपुर खाली दत्तपुर पंचायत नुहे पाख आख 10टी पंचायतर लोक मानकर विशेषकर बेसी चाषी बहुत क्षति होती। से साधारण जन लोकंकर बहुत क्षति होती। से क्षतिर एपर्यंत भी सब लोक एपर्यंत तार क्षतिपूरण पाई पारे। घाई या पूर्वर जो बारंबार लघुचाप सत्ते भी जहा सेटा भगवान गोटे आशीर्वाद एपर्यंत बन्या नईरे हैनी। किंतु जो बालीबस्ता दि जाइए जहाँ जोड़ा बन्या आसी किंतु संपूर्ण भाव में से भुशुड़ी जाता पुणी थे घाई सृष्टि होता किंतु से भली परिस्थिति सृष्टि होनी। किंतु आम जिलापाल पाखक आसीचु अनुरोध करूँ जिलापाल को जे कि से घाई प्रति तुरंत तक मरामती करने चेष्टा करेंगे। जाजपुर अभिमन्यु मिश्र रिपोर्ट ONA खबर। जाजपुर जिलापाल विरोध में मान्यवर हाईकोर्ट को अदालत अवमानना अभियोग। धर्मशालार सूचना अधिकारी कर्मी सर्वेश्वर बेहुरा पक्षरु आगत एक मामलार शुणाणी रे जिलापाल अवहेला करिथिबा दर्शाई एभली एक मोकदमा रुजु होइथिबा जणा पड़िछि। सूचना मुताबक धर्मशाला तहसील अंतर्गत डंकारी साउथ साइड रे रहिछि रानीबंध डैम। एही अंचल रे पत्थर खनन पई लीज अनुमति देले परिवेश प्रदूषण हेबार आशंका थिबा दर्शाई हाईकोर्ट रे अपील करथिले सर्वेश्वर। एही मामलार शुणाणी करी हाईकोर्ट जिला प्रशासन को तदंत करी रिपोर्ट देबाकू निर्देश देथिले। किंतु जिला प्रशासन एहाकू अणदेखा करी ओलटी एही अंचल को नीलाम देथिले। यापरे सर्वेश्वर हाईकोर्ट को द्वारस्थ होई जिलापाल विरोध में अदालत अवमानना केस रुजु करिसंती। आज जिला प्रशासन पक्षरु सर्वेश्वर को नोटिस करा जाई अभियोग को सुनाइथिले। तुरंत एने हाईकोर्ट को रिपोर्ट प्रदान कराजिबो बोली सूचना मिलिछि। सर्वेश्वर गौरा सूचना अधिकारी देख तो आज्ञा डंकारी पहाड़ को लेकर गोटे 2019 मसीह एक मामला हाईकोर्ट निर्देश रे फैसला करने तत्कालीन जिलापाल को निर्देश कोर्ट देते एपर्यंत कर हाईकोर्ट तापर कंटेम केस रे शुणाणी करी कहिसंती जे 15 दिन भितर ताकू फैसला करने जिलापाल को निर्देश देता बेले अन्य एक केस रे मध्य जिलापाल कहीं अदालत अवमानना केस करा न जीवो तार नोटिस आम जारी करूँ। कारण धर्मशाला अंचल रे गरीब लोकंकर केंद्र सरकार पठाउथिबा चाउल को हड़प कर खाऊा बेले एवं हड़प होता आम देखी जानी हाईकोर्ट मानवर हाईकोर्ट निर्देश देते 6 सप्ताह मध्य अगस्ट मासर 3 तारिख निर्देश देते 6 सप्ताह मध्य गरीब लोक को चाउल देवाई सबू भोकिला लोक को चाउल देवाई किंतु 6 सप्ताह बदल में बर्तमान 12 सप्ताह पूरी जाइए ये जिला प्रशासन ये विजु जनता दल कथार हाथ बारिशी ए पर्यंत जड़े लोक को भोकिला पाखे पहुँची पारिनी जहाँकि एक दुख परितापर विषय। तेणु आम बाध्य होकर जिलापाल ना कंटेम केस करने को बाध्य हो। आज्ञा बर्तमान 2टी केस आमर होती आगामी दिन में आहरी 4-6टी केस मो पाखे जहाँ पेंडिंग अच्छी हाईकोर्ट में सबू मामलार बर्तमान कंटेम केस कर साधारण कथा रोनी सरकारी योजना हरिलुट होउची जहाँ विरुद्ध में माननीय कोर्ट बारंबार तागिद सत्वे ये प्रशासन चेता पशुनी कि चिंता करूना जहाँ आगामी दिन में ये प्रशासन निश्चित अड़ुआ परिस्थिति सृष्टि कर। जाजपुर अभिमन्यु मिश्र रिपोर्ट ONA खबर।